दोस्तों सब्सक्राइब कर दीजिए नागालैंड जीनियस इलेक्ट्रॉनिक और उसका नोटिफिकेशन का बेल उसको क्लिक कर दीजिएगा लेटेस्ट वीडियो अपडेट पाने के लिए। दोस्तों मेरा वीडियो अच्छा लगे तो जरूर लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है जब भी मेरा वीडियो देखने तो स्टार्टिंग से लेके एंड तक देखें, इससे आपको अच्छी तरह समझ में आएगी। वेलकम फ्रेंड, कैसे हैं आप? मैं आशा करता हूँ आप लोग अच्छे हैं। दोस्तों आज हम वॉशिंग मशीन के बारे में बताएंगे। वॉशिंग मशीन किस तरह काम करता है, उसका कार्य प्रणाली क्या होता है, उसमें मोटर कैसे कौन से लगते हैं, उसमें मोटर का वायरिंग और कैसे क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज किस तरह घूमता है, इसके बारे में बताएंगे दोस्तों। और दोस्तों उसमें ज्यादातर फॉल्ट क्या आता है इसके बारे में बताएंगे। चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों देख रहे हैं आप, ये वॉशिंग मशीन है और इसमें ये जो देख रहे हैं स्विच, ये हेवी यूज के लिए है, इसमें नॉर्मल यूज के लिए है वॉश सिलेक्टर। और ये देखिए वॉश टाइमर जो है, ये आप 3 मिनट, 6 मिनट, 9 मिनट, 12 मिनट और 15 मिनट का इसको सेट कर सकते हैं। ये वॉश टाइमर है। और उसके बाद में जो आप देख रहे हैं ये वॉश स्क्रीन, इसमें वॉश अगर करनी है तो ये वाली लाइन करेगी काम जब वॉश में रखेंगे, और ये उधर रखेंगे स्पिन तो ये वाली लाइन काम करेगी, मतलब इसमें सुखाने वाली जो स्पिन करने वाली है वो काम करेगी। उसके बाद आप देख रहे हैं इसमें वॉश और ये देख रहे हैं ड्रेन। जब इसमें आप धो लेंगे तो वो पानी इसका बाहर निकालना है तो उसको ड्रेन में कर देंगे तो पानी ऑटोमेटिकली बाहर निकल जाएगी। और उसके बाद ड्रायर टाइमर है, देख रहे हैं आप, ये जो है इसका टाइमर सेट करना है। जितना हिसाब से आप सेट करेंगे उस हिसाब से ये रन करेगी। रन करने के बाद में वो अपने आप बंद हो जाएगी। जब ये धीरे धीरे बंद हो जाएगा तो ऑटोमेटिकली ये बंद हो जाएगा। ये सुखाने वाला है। और इसमें जो लिखा हुआ है, आप जब भी इसमें जब ऑपरेट हो रहा है उस पीरियड में हाथ ना डालें, इसमें न बच्चों को छूने दें, बहुत ये रिस्क है ये। तो दोस्तों ये और इसमें सिस्टम है ऑटोमेटिकली, अब जब इसको खोलेंगे आप तो ये अपने बंद हो जाएगी। लेकिन बंद हो जाएगी तो थोड़ा बाद में इसको टच करें, क्योंकि इसकी जो घूमती रहती है मोटर, तो इसके लिए इसमें तुरंत ना हाथ लगाएं। इसमें 2 मोटर है, ये देख रहे हैं आप, एक इधर मोटर लगा हुआ है और एक मोटर यहाँ पे लगा हुआ है। ये हो गया वॉश का मोटर, देख रहे हैं आप। और ये जो है आपका स्पिन का मोटर है। तो दोस्तों इसमें वायरिंग आप देख रहे हैं, ये वायरिंग किया गया है। इसमें एक कैपेसिटर एक्स्ट्रा लगाया हुआ है, किसी ने बनाया है ये, इसमें एक्स्ट्रा कैपेसिटर डाला है। तो दोस्तों आप देख रहे हैं आप इसमें ये वायरिंग। तो दोस्तों हम इसका वायरिंग के बारे में आपको समझाएंगे दोस्तों। दोस्तों देख रहे हैं ये वॉशिंग मशीन का सर्किट डायग्राम है। इसका सर्किट किस तरह कनेक्शन करना है इसके बारे में देना है। देख रहे हैं आप, न्यूट्रल जो है सीधा आपका गया है सेफ्टी स्विच में, और सेफ्टी स्विच के थ्रू जाते हुए आपका वॉश मोटर के सेंटर टैपिंग में किया हुआ है न्यूट्रल, और स्पिन मोटर के सेंटर टैपिंग में किया हुआ है। उसके बाद में वहाँ से एक सप्लाई किया हुआ है बजर के लिए, जो देख रहे हैं आप, ये बजर में किया हुआ है। जब आपकी वॉश हो जाएगी उस कंप्लीट, उसके बाद बजर आवाज़ करेगा, इसके लिए किया हुआ है। और देख रहे हैं आप वॉश मोटर की स्टार्टिंग और रनिंग जो कोयल है, दो कोयलों में कैपेसिटर कनेक्शन किया गया है। और ठीक उस कैपेसिटर के थ्रू वो 2 वायर ग्रीन और देख रहे हैं ब्लू चला गया है आपका वॉश टाइमर में। जो टाइमर में है वो आपका क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज वो दोनों साइड में घुमाएगा, यहाँ से कनेक्शन हो जाएगा। उसके बाद में वॉश टाइमर का जो है, जो सप्लाई आ रही वहाँ से बीच वाला पॉइंट, उसमें कनेक्शन हो जाएगा और एक आपका सप्लाई चला जाएगा। बजर और सप्लाई का तार एक साथ में रहेगा और इधर 3 तार रहेंगे, उसमें कनेक्शन हो जाएंगे। और उसके बाद आप स्पिन मोटर देख रहे हैं आप, स्पिन मोटर में आप देख रहे हैं वहाँ पे सिलेक्टर स्विच है स्पिन मोटर के लिए, वॉश मोटर के लिए वहाँ से, और वहाँ से जो टाइमर के थ्रू सप्लाई चला जाएगा मोटर में, जो देख रहे हैं आप। मोटर में एक आपका रनिंग जो है उस कोयल में कनेक्शन हो जाएगी, और दोनों साइड का जो कैपेसिटर का जो कनेक्शन है उसमें हो जाएगा। और सेंटर वाला में आपका सेफ्टी स्विच के थ्रू इसमें आ जाएगा। सेफ्टी स्विच कहाँ लगता है, जो कि स्पिन का जो हम लोग ढक्कन खोलते हैं उसमें कनेक्शन ये होता है। जब ढक्कन खोलेंगे तो ऑटोमेटिकली ये मोटर बंद हो जाएगी, और ये सेफ्टी के लिए होता है, इसलिए सेफ्टी स्विच इसमें लगाते हैं। और ये देख रहे हैं आप, यहाँ पे ये सिलेक्टर स्विच है वॉश के लिए और स्पिन के लिए। उसके बाद में जो देख रहे हैं आप, यहाँ पे एक फ्यूज लगा हुआ है, यहाँ पे फ्यूज रहता है
ये 5 एम्पियर की यहाँ फ्यूज लेती है। ये फ्यूज कभी कभी मोटर शॉर्ट हो जाता है या फिर पानी के थ्रू एम्पियर ज़्यादा लेता है, उस पीरियड में ये फ्यूज कट जाता है और कटने के लिए होता है, इसलिए तो आपका मोटर जल जाएगी, ये तो कुछ सामान ख़राब हो जाएगा। इसके लिए यहाँ पे आपका फ्यूज होता है। और इसमें कैपेसिटर जो होता है, एक ही कैपेसिटर में 2 कैपेसिटर होते हैं, डबल कैपेसिटर होते हैं। उस कैपेसिटर में दोनों मोटर का कनेक्शन होता है। और इसमें जो सेकेंड वाला टाइमर जो देख रहे हैं आप, वो टाइमर से ही वो क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज घूमते हैं। और दूसरा आप देख रहे हैं स्पिन मोटर जो है, ये कनेक्शन करने के समय आपको ध्यान देना है, ये एंटी क्लॉकवाइज घूमना चाहिए। एंटी क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज नहीं, घड़ी जैसे घूमता है वैसा नहीं, घड़ी के विपरीत घूमना चाहिए, तब घूमेगी तो ये वर्क अच्छा करेगी, नहीं तो ये मोटर ख़राब होने के चांसेस ज़्यादा रहती है। अगर उल्टा घूमेगी तो मोटर ख़राब हो जाएगी। तो दोस्तों ये देख रहे हैं अब हम चेक बताएंगे मोटर किस तरह चेक किया जाता है। दोस्तों हम लोग मोटर को जो चेक करेंगे वो सीरीज़ का देख रहे हैं आप, एक बल्ब में जो कनेक्शन हो जाएगा, एक डायरेक्ट आपका न्यूट्रल आ जाएगा, इससे हम लोग चेक करेंगे। तो जब न्यूट्रल का हम लोग कनेक्शन करेंगे ब्लैक वाले में और रेड का कनेक्शन करेंगे वो रेड में, तो इसमें जो बल्ब हाफ जलनी चाहिए, जो देख रहे हैं आप इसमें बल्ब हाफ जलनी चाहिए। और ठीक इसका फिर न्यूट्रल का ये रेड वाला वायर कनेक्शन हम फिर करेंगे येलो में, इसमें भी ये हाफ बल्ब जलना चाहिए, ठीक है। और उसके बाद में आप जो देख रहे हैं ये लास्ट न्यूट्रल जो है येलो में लगा देंगे और रेड वाला वायर जो रेड में लगा देंगे। तो इसमें जो बल्ब धीमा जलना चाहिए या फिर बहुत कम जलना चाहिए, तो ये समझिए कि ये मोटर सही है, मोटर ख़राब नहीं है। जब भी आप चेक करेंगे ये इसमें कैपेसिटर लगा के आप चेक करेंगे तो ये धीमा चलना चाहिए, तब आप समझिए कि ये मोटर ख़राब है। अगर लगाते ये बल्ब फुल जल जा रहा है तो ये समझिए कि मोटर शॉर्ट है। दोस्तों ये हम लोग वॉशिंग मशीन देख रहे हैं, इसमें जो कि फ्यूज़ चला गया था, फ्यूज़ हम लोग लगाए फिर दोबारा फ्यूज़ चला गया, तब खोल के हम लोग जब देखें इसके अंदर में तो वायरिंग जली हुई थी। ये पानी पड़ने की वजह से या फिर इसमें जो है चूहे घुस जाते हैं, वो वायरिंग काट देते, काट के लोग आपस में वायरिंग सब शॉर्ट हो गया था। शॉर्ट होने के बाद में इसमें जब हम लोग फ्यूज ला रहे बार बार MCB ट्रिप हो रही थी और फ्यूज चला जा रहा था, तो हम लोग अभी चेक किए तो इसमें पूरा वायरिंग चूहे ने काट के रखा हुआ है। तो हम लोग इसको क्या कर रहे हैं, इसको फिर से काट करके फिर इसको टेपिंग कर रहे हैं। टेपिंग करने के बाद में ये इसकी देख रहे हैं आप डायग्राम है ये। तो कभी भी आप फ्रिज देख रहे हैं तो सबसे पहले आप देखिए कहीं पे पानी की वजह से, क्योंकि पानी की वजह से भी तार सड़ जाता है, सड़ने के बाद में आपस में सड़ जाता है और सड़ने के बाद से फ्यूज चला जा रहा है। तो ये पहले आप वायरिंग कभी भी चेक करें तो पहले इसका वायरिंग चेक करें, अच्छी तरह चेक करें कहीं जला हुआ तो नहीं है, क्योंकि ज़्यादातर देखेंगे आप तो वायरिंग आपस में शॉर्ट हो जाती है या फिर पानी की वजह से स्विच वगैरह सब सड़ जाते हैं, सड़ने की वजह से काम नहीं करती। तो पहले आप कभी भी चेक करेंगे, फ्यूज चेक कर लें, फ्यूज चेक कर लें, वायरिंग चेक कर लीजिएगा, वायरिंग तो जला हुआ तो नहीं है।